The next disorder that we are going to develop familiarity with is schizophrenia. And first of all, schizophrenia is the most serious mental disorder in the whole DSM. Obviously, other disorders are equally important, but this one is the one that is classified as a psychotic one. Okay? Psychotic disorders mein generally ye hota hai ke a person completely loses his touch with reality, yani ki usko completely uski orientation jo hai wo khatam ho chuki hoti hai, usko kisi bhi jagah, usko apne aap ka, apne aas paas ka, kisi cheez ka, jisko aam alfaaz mein kaha jata hai ki hosh nahi rehta. ठीक है, the person develops completely different kind of understandings and जिसको आम तौर पे अगर आप देखें कि आम layman उसको ये भी कह सकता है कि इसके ऊपर कोई possession है, कोई साया है, कोई जादू है, तो to understand schizophrenia आपको बहुत ज़्यादा attentively electric साया समझना पड़ेगा, understand करना पड़ेगा कि what are the various symptoms of schizophrenia and how do you deal with a person if a person has schizophrenia. Now it is a serious mental disorder in which people interpret reality abnormally. It may result in some combination of hallucinations, delusions and extremely disordered thinking and behavior that impairs daily functioning and can be disabling. People with schizophrenia require lifelong treatment. Early treatment may help get symptoms under control before serious complications develop, and they may help improve the long-term outlook. Now let's get on with understanding the different symptoms. अब schizophrenia के दो तरह के symptoms हैं. One stream is the positive symptoms, यानी कि जहाँ पे आपकी general thinking और cognitive patterns के अंदर, आपकी sensations के अंदर या perception के अंदर चीजें add होना शुरू हो जाती हैं, यानी कि plus होना शुरू हो जाती हैं. The other one is known as the negative symptoms of schizophrenia, जिसके अंदर चीजें subtract होना शुरू हो जाती हैं, यानी कि जो normal behaviors हैं वो होना बंद हो जाते हैं, things gradually start subtracting from your normal behavior. Now first we're going to talk about the positive symptoms of schizophrenia, any things that might start happening, plus होना, add on होना शुरू हो जाते हैं. Positive symptoms are highly exaggerated ideas, perceptions or actions that show that the person can't tell what's real from what isn't. यानी कि here the word positive means the presence rather than absence of symptoms. यानी कि चीजें या behavior या actions जो add on होती हैं. The first one on this symptom list is hallucination. Hallucination जो होती हैं ये आपकी related हैं to your sensations. ठीक है, mainly आपकी sensory perceptions जो हैं वो इसमें distort होना शुरू होते हैं. People might start hearing, seeing, smelling or feeling things that no one else does and they are not present in real. ठीक है, hallucinations आपकी चार तरह की है. ऑडिटरी, जिसके अंदर आपको आवाजें सुनाई देना शुरू कर देंगी, आपको डिफरेंट किस्म की साउंड्स आना शुरू हो जाएंगी, आपने विजुअल हो सकते हैं जिसके अंदर आपको ऑब्जेक्ट्स या चीजें या लोग या पैटर्न्स या साइंस या लाइट्स, डिफरेंट किस्म की इस तरह की चीजें नजर आना शुरू हो जाएंगी. इवन इस तरह भी हो सकता है कि आपको वो लोग नजर आना शुरू हो जाए या फ्रेंड्स वो नजर आना शुरू हो जाए जो कि जिंदा नहीं है, जो who have died. ठीक है, and they also have trouble with depth perception and distance, यानी कि जो चीज बहुत दूर है अगर वो करीब आना शुरू हो जाए तो जिस तरह हम जनरली समझते हैं कि साइज कॉन्स्टेंट है और परसेप्शन मेस्ट रिमेन सेम, वो चीजें उनके आगे लाइक दे डू नॉट अंडरस्टैंड डेप्थ परसेप्शन वेरी वेल, उनकी डेप्थ परसेप्शन में फॉल्टी हो सकती है. ऑल्फैक्टरी एंड गस्टेटरी, यानी कि उनको स्मेल्स और टेस्ट जो है और वो excessively आना स्टार्ट हो जाती हैं. Someone might believe that they are being poisoned and refuse to eat, यानी कि कोई चीज आपको generally दी गई है उसको आपको लगे कि schizophrenic को लगे कि इसमें से एक foul smell आ रही है, ये probably poisoned है, ये मुझे दे के मारना चाहते हैं, etc. ठीक है, वो अब आगे अब delusions पढ़ेंगे तो ये चीज ज्यादा clear हो जाएगी. Tactile means कि it creates a feeling of things moving on your body. ठीक है, hallucinations जो होती हैं they can generally occur in different disorders. ठीक है, आपकी faulty perceptions जो होती हैं, thought patterns जो होते हैं, ये hallucinations आपकी जो होती हैं isolation में मौजूद हो सकती हैं. It does not mean कि अगर आपको एक particular hallucination है, यानी कि tactile hallucination अक्सर लोगों को होती हैं, यानी कि they generally feel कि उनकी skin के ऊपर कुछ चल रहा है. Allergic जो लोग होते हैं उनको बहुत ज़्यादा चीज़ feel होना start हो जाती है. You may have olfactory or gustatory, ये normal में आते हैं. ठीक है, hallucinations जब आती auditory और visual हो जाती है तो वो आपके psychotic symptoms में आती है. Moving on to the next one, delusions.
हेलुसिनेशंस में आपको एक्स्ट्रा सेंसरी परसेप्शंस हो रही थी आपकी कि जो चीजें एग्जिस्ट नहीं करती आप उनको परसीव कर रहे हैं कि वो प्रेजेंट है. जो आपके डिल्यूजन्स हैं दीज आर बिलीफ्स, यानी कि आपके जो चीजें आप मान रहे हैं या जो चीजें आप बिलीव कर रहे हैं वो चीजें वैसे नहीं है. ठीक है, दीज आर बिलीव्स दैट सीम स्ट्रेंज टू मोस्ट पीपल एंड आर इजी टू प्रूव रॉन्ग. The person affected might think someone is trying to control their brain through TVs or that the FBI is out to get them. They might believe that there is someone else, like a famous actor or the president, and they have some superpowers. ठीक है, यानी कि they generally believe false beliefs उनके create होते हैं जो कि आप being a normal person समझ सकते हैं कि ये गलत सोच रहा है बंदा, लेकिन वो इंसान उस चीज में firm belief रखता होगा. इसके अंदर जो टाइप्स हैं उनको हम डिस्कस करते हैं. आपकी persecutory delusions होते हैं, यानी कि the feeling that someone is after you or that you are being stalked, hunted, framed or tricked. यानी कि आपको generally लगता है कि लोग आपके पीछे हैं, आपको परेशान कर रहे हैं, आपको आपके पीछे लगे हुए हैं, आपको मारना चाहते हैं या आपको हंट डाउन करना चाह रहे हैं या आपके लिए आपकी जिंदगी को रोकना चाह रहे हैं या आपको फंसाना चाहते हैं किसी चीज में. ये जनरली आपको persecution की delusions होना स्टार्ट हो जाती हैं. देन रेफरेंशियल delusions होती हैं जब आपको लगता है कि आपकी जो भी आप जो भी सुन रहे हैं, जो भी देख रहे हैं, जो भी कोई पॉइंट आउट कर रहा है, कोई साइन कर रहा है, कोई आपस में बात कर रहा है, तो आपको लगता है ये है कि आपके बारे में बात हो रही है या ये स्पेसिफिकली आपको कहा जा रहा है. ठीक है, लाइक फॉर एग्जांपल कोई आप गाने के लिरिक्स सुन रहे हैं, कोई टीवी होस्ट कोई बात कर रहा है, तो उसकी आपको लगता है कि स्पेसिफिकली ये मेरे लिए किया जा रहा है. दिस इज समथिंग दैट इज बीइंग टोल्ड टू मी, इट इज अ सीक्रेट मैसेज. ठीक है, थर्ड आपके होते हैं सोमैटिक delusions. सोमैटिक delusions आर रिलेटेड टू योर बॉडी, यानी कि आपको लगता है कि आप बहुत टर्बल किस्म की इलनेस है, बिजार किस्म की कोई हेल्थ प्रॉब्लम है, यानी कि आपकी स्किन के नीचे कोई चीज चल रही है, आपको कीड़े नजर आ रहे हैं अपने अंदर, या आपको कोई बहुत बिजार किस्म की, लाइक आई रिमेम्बर व्हेन आई वाज डूइंग माय इंटर्नशिप देयर वाज अ पेशेंट जो कि इस तरह की कंप्लेन के साथ आया था कि मेरे पेट में आग का गोला है. ठीक है, एंड ही वाज वेरी फर्म ऑन दिस बिलीफ कि उसके पेट में आग का वाकई में गोला है. ठीक है, लाइक आग है उसके पेट में, और दिस इज अ सोमैटिक डिल्यूजन. ठीक है, उसके बाद एरिथमैटिक डिल्यूशंस जो होती है, इसके अंदर बंदे को ये यकीन होता है कि कोई फेमस पर्सनालिटी जो है, कोई सेलिब्रिटी जो है, वो उसके उसके साथ मोहब्बत करती है, या फिर जो उसका अपना पार्टनर है, जो उसका लाइफ पार्टनर है, इट कैन बी स्पाउस, इट कैन बी अ रिलेशनशिप, इट कैन बी गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड, उनको जो है वो आपके ऊपर वो आपसे धोखा दे, आपको धोखा दे रहे हैं. ठीक है, और दे माइट थिंक दैट पीपल दे आर नॉट अट्रैक्टेड टू आर परस्यूइंग, यानी कि उनको जनरली लगे कि दुनिया में जितने भी लोग हैं जिनको वो समझते हैं कि वो अट्रैक्टेड नहीं है उनसे, वो उनको पाने की कोशिश में लगे हुए हैं. ठीक है, तो दीज आर द काइंड ऑफ एरिथमैटिक डिल्यूजंस दैट हैपन. फिफ्थली वी हैव रिलीजियस डिल्यूजंस, यानी कि उनको लगे कि उनका किसी एक पर्टिकुलर किसी स्पेसिफिक रिलीजियस फिगर के साथ क्लोज लिंक है, उनको वो मैसेजेस मिलते हैं या उनको उनके साथ उनकी मुलाकात होती है, या फिर उनको लगे कि वो वाकई किसी जिन्नात का कंट्रोल है उनके पास में, या कोई उनको कोई डीमोनिक पावर है जो उनको पोजेस करती है और वो उनसे काम सारे करवा रही है, तो वो रिलीजियस डिल्यूजंस में आता है. द लास्ट वन इज ग्रैंडियोज डिल्यूजन. इसमें इंसान समझता है कि वो कोई बहुत बुलंद पाया एक इंसान है. इट कैन बी लाइक वो समझे कि मैं प्रेजिडेंट पाकिस्तान हूँ, तो ये एक डिल्यूजन है. मैं अगर बैठी हुई बोल दूं एकदम से कि जी मैं प्राइम मिनिस्टर रह चुकी हूँ, तो मैं ऑब्वियसली एक ग्रैंडियोज डिल्यूजन में हूँ. इसमें इस हद तक चले जाते हैं लोग कि वो अपने आप को खुदाई का दावा कर देते हैं. तो दीज आर द डिफरेंट काइंड ऑफ डिल्यूजन, यानी कि आपके फॉल्स बिलीव्स. मैं एक बार रिपीट करती हूँ, हेलुसिनेशंस में आपके जो है वो सेंसरी आपकी रॉन्ग परसेप्शंस आ रही होती हैं, आपको गलत चीजें, यानी कि जो चीजें एग्जिस्ट नहीं करती, यू परसीव देम टू बी प्रेजेंट. ठीक है, ऑडिटरी विजुअल और फैक्ट्री गस्टेफी या फिर टैक्टाइल, यानी कि रिलेटेड टू द फाइव सेंसेस. डिल्यूजन्स आपके बिलीव्स हैं, आपके यकीन है डिफरेंट किस्म के फॉल्टी, यानी कि वो आपके गलत किस्म के यकीन है. ठीक है, देन आपके जो अदर सिम्टम्स आते हैं उसके अंदर, आपके पॉजिटिव सिम्टम्स के अंदर कंफ्यूज थॉट्स एंड डिसऑर्गेनाइज्ड स्पीच, या तो आपको बहुत ज्यादा अपनी थॉट्स इतनी ज्यादा है दैट यू हैव अ वेरी हार्ड टाइम इन ऑर्गेनाइजिंग देम. आप जिस टाइम बोलना शुरू करते हैं तो आप जब बोल रहे हैं तो आपकी डिरेल्ड स्पीच है, यानी कि आपकी एक बात दूसरी बात से लिंक नहीं हो रही. ठीक है, आपकी बहुत डिस्ट्रैक्टेड किस्म की बातें होती हैं, और जिस टाइम वो बोलते हैं जो उनके लव्स होते हैं, बिकॉज दैट्स द कंफ्यूज थॉट है, वो अपनी स्पीच को ऑर्गेनाइज नहीं कर पा रहे, तो वो एक जंबल तरीके से बाहर निकलते हैं, अदायगी सही नहीं होती है, दे मेक नो सेंस.
इसके अंदर फिर ये आता है कि दे कैन नॉट फोकस ऑन समथिंग. उनको फॉर एग्जांपल वो चीज देख रहे होंगे, उनके सामने एक काम हो रहा होगा, वो एकदम से जोन आउट हो जाएंगे और एकदम से पूछना शुरू हो जाएंगे कि ये क्या हो रहा है, इवन दो द पर्सन इज प्रेजेंट फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग ऑफ इट. फिर इसके अंदर मूवमेंट डिसऑर्डर्स आ जाते हैं. समटाइम्स पीपल विद स्किज़ोफ्रेनिया कैन सीम जंपी. They'll make the same movements over and over again, but sometimes they might be perfectly still. इसमें एक catatonic behavior आता है basically, कि या तो आप बहुत ज्यादा movement exaggerated show करना शुरू करते हैं, positive symptoms show करना शुरू करते हैं, add on होता जाए, या फिर negative symptoms शुरू कर दें जिसके अंदर आप बहुत stubborn behavior हो, या आपको आगे समझ आएगी हम जब भी बाकी symptoms इसके बढ़ेंगे. Moving on to the negative symptoms, इसके अंदर आपके जो मैंने थोड़ा सा इसको समराइज करने की कोशिश की है, आपके जो टर्म्स हैं उनको मैंने थोड़ा सा आसान करने की कोशिश की है. उनको मैंने आई डिड नॉट राइट दोज पर्टिकुलर टर्म्स ओवर हियर, मैंने उनकी एक्सप्लेनेशन लिख के उनको लिंक कर दिया. तो फर्स्ट ऑफ ऑल स्टार्टिंग विद एनहेडोनिया. एनहेडोनिया इज अ लैक ऑफ प्लेजर, बीइंग अनएबल टू एक्सपीरियंस एनी सॉर्ट ऑफ प्लेजरेबल एक्टिविटी. जो नॉर्मल लोग जिसको करके खुशी हासिल करते हो, खुशी महसूस करते हो, आपको वो पर्टिकुलर एक्टिविटी किसी किस्म का कोई प्लेजरेबल एक्सपीरियंस ना फील करवाए. लैक ऑफ प्लेजर हो एनहेडोनिया. Then trouble with speech, यानी कि आप बोलना ना चाह बोल ना पा रहे हो सही से, ठीक है, या कोई फीलिंग ना शो कर रहे हो, तो इसको एलोजिया कहा जाता है या एलोगिया कहा जाता है. You can use any of the pronunciations. Third is flattening. Now जब वो बोले उनकी आवाज के अंदर कोई उतार चढ़ाव नहीं होता, कोई इमोशंस नहीं होते, उनके रिस्पॉन्सेस कोई इमोशनल एक्सप्रेशन के अंदर नहीं होता, दिस इज अ फ्लैटनिंग इफेक्ट. यानी कि जिस टाइम मैं बात कर रहे हूँ, दे डू नॉट शो एनी सॉर्ट ऑफ नॉर्मल बिहेवियर. यानी कि बात करते हुए वो नॉड ना करें, वो स्माइल ना करें, उनकी कोई नॉन वर्बल कम्युनिकेशन ना हो पा रही हो, वो सिंपली फ्लैट एक आवाज निकल रही है, एक अदायगी हो रही है बात की, तो वो फ्लैटनिंग होती है. ठीक है, अगर आपके फेशियल एक्सप्रेशन या आपके इमोशंस ना शो रहे हो तो इसको effective flattening कहते हैं. And the fourth one is withdrawal. यानी कि they might include, this might include no longer making plans with friends or becoming a hermit. Talking to a person can feel like pulling teeth. If you want an answer, you have to really work to try it out of them. डॉक्टर्स कॉल दिस एपैथी. एपैथी का मतलब यह है कि आप कंप्लीटली विदड्रॉ कर लें, आपके अंदर कोई इमोशनल कनेक्टेडनेस ना रहे, आप एम्पैथी फील ना कर सकें, यू डोंट मीट विद योर फ्रेंड्स, आप किसी किस्म के प्लान्स ना करें, आप बिल्कुल सिक्लूजन में अपने आप को रखना शुरू कर दें, आइसोलेटेड हो जाएं, अपनी डेली लाइफ मतलब अपना ख्याल रखने के काबिल भी ना रहे. यानी कि आपकी डेली लाइफ एक्टिविटीज जो है आप उनको नॉर्मली कैरी आउट ना कर सकें. लाइक नॉर्मल रूटीन एक्टिविटीज लाइक टेकिंग केयर ऑफ योर सेल्फ, बेथिंग एंड डूइंग द नॉर्मल रिचुअल एक्टिविटीज, अपने जो नॉर्मल रूटीन्स होते हैं उनको फॉलो ना कर सके. Then no follow through. People with schizophrenia have trouble staying on schedule or finishing what they start. Sometimes they can't get started at all. ठीक है, इसको evolution कहा जाता है. अगर आप note करेंगे तो हमने जो schizoid phoenix पढ़ा है उसके साथ ये चीजें relate कर रही हैं. ये वाले जो negative symptoms हैं आपके schizoid phoenix या फिर schizoid personality disorders के अंदर मौजूद होते हैं, along with social anxiety. यानी कि socially anxious होते हैं along with these symptoms. Moving on, आपके जो cognitive symptoms आते हैं इसके अंदर, they reflect how well the person's brain learns, stores and uses information. Someone with schizophrenia might have a very hard time with their working memory. यानी कि they might not be able to keep track of different kinds of facts at the same time. यानी कि जो आपके phone numbers हैं, instructions हैं, जो आपकी to-do list है, कोई आपके कुछ follow करना है, आपने कोई directions follow करने हैं, आप वो चीजें नहीं कर सकते. आप you generally cannot pay attention on tasks. बहुत मुश्किल होता है आपके लिए अपनी task को ऑर्गेनाइज करना, अपनी थॉट्स को एग्जीक्यूट करना उनको ऑर्गेनाइज करने के बाद, और वेरियस डिसीजन मेकिंग जो आपकी कैपेबिलिटीज है वो बिल्कुल खत्म हो जाती है. अब जो सिम्टम्स है ये सारे, दे कैन वेरी इन देयर टाइप एंड सिवेरिटी ओवर टाइम विद पीरियड्स ऑफ वर्सनिंग एंड रिमिशन ऑफ सिम्टम्स. रिमिशन ऑफ सिम्टम्स का मतलब ये है कि आपको एक बार सिम्टम्स हुए, उसके बाद दे वेंट अवे, आपके सिम्टम्स खत्म हो गए, एंड देन दे कम बैक, रिमिशन हो गए. ठीक है, एंड इसको रिलैप्स भी कहा जाता है. सम सिम्टम्स में ऑलवेज बी प्रेजेंट. इट्स नॉट नेसेसरी कि आपको हर टाइम हेलुसिनेशंस हो रही हो, हर टाइम डिल्यूजंस हो रही हो. आप पॉजिटिव और नेगेटिव सिम्टम्स के बीच में शिफ्ट भी कर सकते हैं. किसी टाइम पे आपको सिर्फ नेगेटिव सिम्टम्स हो रहे हैं, या किसी टाइम पे सिर्फ पॉजिटिव सिम्टम्स हो रहे हैं, किसी टाइम पे आपको इट्स नॉट नेसेसरी कि आप सारे सिम्टम्स शो कर रहे हो. ठीक है, In men, schizophrenia symptoms typically start in early to mid-20s. In women, symptoms typically begin in the late 20s. It's uncommon for children to be diagnosed with schizophrenia and rare for those older than age 45. Children ke andar aap schizo jo aapka
शिजोइड पर्सनालिटी डिसऑर्डर आप ये असेस कर सकते हैं, यानी कि दोज़ चिल्ड्रन विद हैविंग पैटर्न्स ऑफ शिजोइड पर्सनालिटी डिसऑर्डर दे मे बी एट अ हायर रिस्क फॉर डेवलपिंग एडल्टहुड स्किज़ोफ्रेनिया. मूविंग ऑन, इसके कॉजेज जो है दे आर नॉट नोन, बट जनरली जेनेटिक्स, योर ब्रेन केमिस्ट्री एंड द एनवायरमेंट दैट यू आर इन इट contributes to the development of the disorder. Generally, आपके brain chemicals के अंदर जो neurotransmitters दो classify किए हैं, dopamine and glutamate, they may contribute to schizophrenia. यानी कि जिस time पे आपके brain, आपकी जो synapse है, जो दो आपके neurons के बीच space है, वहाँ पे dopamine अगर ज़्यादा पाया जाता है, तो they may result in hallucinations and delusions. ठीक है? इसकी वजह से it has been linked with dopamine and glutamate. But that is not a definite cause of it. But जब इसको treat किया जाता है तो medicines दी जाती हैं जो कि absorption of dopamine या glutamate के ऊपर focus करती हैं. Risk factors देखिए तो generally अगर आपकी family history है schizophrenia की, हो सकता है कि while you're pregnant और जिस time पे birth complications हो जाती हैं, या फिर कोई toxins आपको you're being exposed to any sort of toxins or extra medications जो कि आपकी brain development को, fetus की brain development यानी कि during the time तो कॉम्प्लिकेशंस आती है, तो इट मे रिजल्ट इन सेवरल ब्रेन डैमेजेस दैट कैन रिजल्ट इन स्किज़ोफ्रेनिया इन द लेटर लाइफ. टेकिंग माइंड ऑल्टरिंग ड्रग्स ड्यूरिंग टीनएज एंड यंग एडल्टहुड, यानी कि आपको साइकोएक्टिव और साइकोट्रॉपिक अगर आपने मेडिसिंस ली हैं टू जनरली मेक योर माइंड अलर्ट, अगर आप डिफरेंट ड्रग्स लेते रहे हैं टू इंक्रीज योर अटेंशन एंड फोकस, या फिर आप वो जो जनरल एक्सटेटिक एनवायरमेंट में जाना चाहते हैं, आप उसका बज लेना चाहते हैं अगर, या अगर आप वो एक एक्सटेसी की स्टेज में जाना चाहते हैं, दीज थिंग्स वेन यू पीपल वेन टीन एजर्स यंगस्टर्स, अलहमदुल्ला हमारी तरफ इतना मसला नहीं है ये, बट इन वेस्टर्न सोसाइटीज इज एन ऑर्डिनरी थिंग. तो वहाँ पर जब ये किया जाता है तो दे पीपल द पीपल आर जनरली बींग अपने आप को susceptible बना देते हैं इस तरह के mental disorders के, because आपकी जो brain circuits हैं वो alter हो जाती हैं. And during such a phase जब आपने इस तरह की कोई mind altering drug ली हुई है, तो it may result in hallucinations for that particular time period as well. उसके बाद वो खत्म भी हो सकता है. डायग्नोज करने के लिए आपका फिजिकल एग्जाम होता है, यानी कि बाकी चीजें देखी जाती हैं, कोई और किसी किस्म की कॉम्प्लिकेशंस तो नहीं है, उनको रूल आउट किया जाता है, कोई मेडिकल बेसिस तो नहीं है, वो देखी जाती है, इनमें सिटी स्कैन किए जाते हैं, एमआरआई किए जाते हैं, और उसके बाद देखा जाता है कि क्या इंसान जो है वो ड्रग ही या अल्कोहलिज्म की वजह से तो नहीं इस चीज के वजह की रीजन बन रही. साइकियाट्रिक इवैल्यूएशन की जाती है, जिसके अंदर मेंटल स्टेटस देखा जाता है, अपीयरेंस देखी जाती है उसका, फुल ऑन उसकी थॉट्स के बारे में पूछा जाता है, उसके मूड्स, उसकी डिल्यूजन्स के बारे में मजीद क्वेश्चन की जाती है, और देखा जाता है कि वो किस स्टेज पर इस टाइम पे है, कैन द पर्सन बी वायलेंट और सुसाइडल, या वो किसी और को हार्म तो नहीं कर सकता, या उसके बाद ये कि उसके साथ जो इंसान है उससे पूछा जाए कि इज देयर अ फैमिली हिस्ट्री ऑफ दीज थिंग्स, उसकी फैमिली और पर्सनल हिस्ट्री देखी जाती है. एंड फोर्थली ये कि डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया जो है वो हम डिस्टर्बिंग साइकोलॉजिस्ट वी यूज द DSM-5, उसके अंदर जो क्राइटेरिया मेंशन है, जो कि अंदर सिम्टम्स में पड़ा है, हम उनको देखते हैं, यानी कि जो सिम्टम्स मौजूद हैं हमने उनको चेक करना होता है. If they are present or not. Treatment आपकी biological system, मैंने पहले कहा था कि antipsychotic drugs दिए जाते हैं जिनके अंदर clozapine basically compound देखना होता है, जो कि इसके side effects कम होते हैं. इसके अंदर metrazole और cardiazole medicines हैं जो दी जाती हैं, and they basically focus on reuptake of dopamine and glutamate from your synapse ताकि delusions और hallucinations को control किया जाए, because dopamine की excess आपकी body में it is linked with hallucinations and delusions. Once psychosis recedes, in addition to continuing on medication, यानी कि जिस टाइम पे आपके psychotic symptoms जो हैं वो कम हो गए हैं, control हो गए हैं, तो फिर आपके psychosocial interventions आती हैं. They may include individual therapy, यानी कि one-on-one therapy है कि जो आपकी जो stress आया है, या फिर जो आपके relapse होने से बचाने के लिए, ताकि foreign medical attention दी जा सके इन चीजों को, and with people with schizophrenia and trying to make them adjust in society again, उन सब चीजों को देखा जाता है, जिसके ऊपर social skills training आती है. फैमिली थेरेपी में ये आता है कि आपके जो फैमिली मेंबर्स हैं उनको बताया जाए कि आपको ये मसला है, आपके एक फैमिली मेंबर को ये इशू है, एंड दिस इज द थिंग्स दैट यू हैव टू मेक श्योर, इन चीजों को फॉलो करना है आपने. यानी कि जनरली एक इंसान जिसको स्किज़ोफ्रेनिया हो चुका है या डायग्नोज हो गया है, वो बंदा उसकी फैमिली को एजुकेट किया जाता है कि उसने किस तरह से उसके साथ डील करना है. वोकेशनल रिहेबिलिटेशन एंड सपोर्ट एम्प्लॉयमेंट, यानी कि जो जिनको स्किज़ोफ्रेनिया हो चुका है, दिस बेसिकली हेल्प्स देम प्रिपेयर फॉर फाइंडिंग एंड कीपिंग जॉब्स.
Most individuals with schizophrenia require some form of daily living support. Many communities have programs to help people with schizophrenia with jobs, housing, self-help groups in crisis situations. A case manager or someone on the treatment team can find help resources. With appropriate treatment, most people with schizophrenia can manage their illness. Now, one thing is for sure that when someone has schizophrenia, medication is a lifelong journey. If you don't give medicine at any time, then you need therapy. Because its relapse can be very easy because it's something that is more linked with your genetic and brain structures. So, management करना भी बहुत जरूरी है और साथ में आपके जो सिवियर सिम्टम्स हैं उनको कंट्रोल करना बहुत जरूरी है. नाउ हॉस्पिटलाइजेशन बहुत ज्यादा जरूरी होती है जिस टाइम पे सिम्टम्स जो है वो सिवियरिटी शो कर रहे होते हैं. इट इज नेसेसरी टू इंश्योर सेफ्टी, न्यूट्रिशन एंड एडिक्वेट स्लीप एंड बेसिक हाइजीन. ECT यानी कि इलेक्ट्रोकन्वल्सिव थेरेपी की जा सकती है टू मेक श्योर कि अगर आप ड्रग्स को नहीं रिस्पॉन्ड कर रहे तो भी इलेक्ट्रोकन्वल्सिव थेरेपी की जाती है जहां पे इंसान को थोड़ा सा एक शॉक दिया जाता है ब्रेन को स्टिमुलेट करने के लिए. एंड दैट हैज शोन, एविडेंस हैज शोन कि उसकी नॉट लाइक टू एन एक्सट्रीम लेवल बट उसकी काफी उसके अच्छे रिजल्ट्स आते हैं, दैट पीपल जनरली रिकवर. तो अगर हम देखें तो स्किज़ोफ्रेनिया के सिम्टम्स के ऊपर आपने फोकस करना है कि देयर आर टू काइंड्स ऑफ टू स्ट्रीम्स ऑफ सिम्टम्स, पॉजिटिव एंड नेगेटिव. पॉजिटिव के अंदर द थिंग्स द सिम्टम्स दे स्टार्ट एडिंग अप इन योर बिहेवियर एंड सेकंड वन एंड नेगेटिव वन आपके सिम्टम्स या आपके नॉर्मल बिहेवियर में से चीजें सब्ट्रैक्ट होना शुरू हो जाती हैं. तो दिस इज अ जनरल इंट्रोडक्शन ऑफ स्किज़ोफ्रेनिया. इसकी डिफरेंट सब टाइप्स हैं जो हम आगे पढ़ेंगे इन आवर नेक्स्ट लेक्चर्स. दिस वाज ऑल दैट यू नीडेड टू नो अबाउट स्किज़ोफ्रेनिया.